हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड, आज हम बात करेंगे आप सभी से खांसी या जुकाम के बारे में। तो फ्रेंड, खांसी बुखार जब होता है तो आपके गला में दर्द या सीना में दर्द, पेट में दर्द भी हो जाता है। उनसे छुटकारा पाने के लिए हम एक ऐसे रामबाण उपाय लेकर आए हैं। फ्रेंड, ये है मिश्री। इसे हम पाउडर बनाएंगे। मिश्री के पाउडर लिए। तो फ्रेंड, ये है काली मिर्च, हम इसे भी पाउडर बनाएंगे। तो फ्रेंड, हम 1 चम्मच की मात्रा में काली मिर्च इसमें ऐड कर ले हैं। काली मिर्च आपकी खांसी जुकाम से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड, ये नुस्खा बनकर तैयार हो गई है। तो फ्रेंड, आपको ये सुबह खाली पेट खाना है और दोपहर में और शाम को लगातार 1 हफ्ता तक ले करना है आपको। आप खांसी जुकाम से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड, ये थी मेरी आज की जानकारी। हमारी जानकारी कैसी लगी हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए नमस्कार।